अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी दुआ आप लोग सब खैरियत से होंगे, हमेशा खुश रहें, आबाद रहें। ढेरों दुआएं आप लोगों के लिए। आज मैं आपको एक नया टोटका बता रही हूँ, ठीक है। आपको नज़ला खांसी हो रहा हो तो परेशान मत होइएगा। 10 मुनक्खे लाइएगा, 10 काली मिर्चें लाइएगा। मुनक्खों को धो लीजिएगा, धोने के बाद उसके बीज निकाल दिएगा, ठीक है। और अदरक ले लिएगा, काली मिर्चें ले लेना, 2 लौंगे ले लेना, सबको क्रश करके और पीस लिएगा अच्छा सा। जब वो पीस जाए तो उसमें शहद मिला लिएगा और मिला के माजून बना के उसका फ्रिज में रख दिएगा। जब खाना हो तो पहले से निकाल लें, वो गर्म हो जाए, आपका नज़ला खांसी इंशाल्लाह ख़त्म हो जाएगा, मुझे उम्मीद है। आमीन। फिर मिलते हैं एक नए टोटके के साथ। अल्लाह हाफिज़।